इमेजिन करें कि आपने बस पे जाना हो या ट्रेन पे कहीं जाना हो और आप लेट हो जाएं अपनी बस के लिए। आप बस के लिए निकले, आपने बस कैच करनी थी, आप लेट हो गए, ट्रैफिक जैम था रास्ते में, जो भी था, और आप बस पर वक्त पे नहीं पहुंच सके और बस आपकी निकल गई। अब आप मायूस बैठे हैं, सर पकड़ के बैठे हैं कि यार बस मेरी मिस हो गई, मैंने पहुंचना था अगले शहर में जहाँ भी आप जा रहे थे। आप परेशान हैं, गुस्से में हैं, सर पकड़ कर बैठे हैं, और आपको बाद में खबर मिलती है, बाद में खुदा न खास्ता, कि उस बस का एक्सीडेंट हुआ। अब जब आपको ये पता चलता है कि यार उस बस का एक्सीडेंट हुआ और आप बच गए, अब आपको एक्सीडेंट पर तो अफसोस है, लेकिन आपकी अब खुशी से हंसी नहीं बंद हो रही, आपके अब दांत नहीं अंदर जा रहे हैं, आप बहुत एंजॉय, आप मतलब बहुत खुश हो रहे हैं कि यार अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला ने मुझे बचा लिया, मेरा लेट हो जाना कितना अच्छा था। तो इसको इंग्लिश में एक फ्रेज़ यूज़ होता है, अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज। ब्लेसिंग इन डिस्गाइज का ये मतलब होता है कि डिस्गाइज का मतलब होता है ना किसी चीज़ को हाइड करना, छुपाना, डिस्गाइज करना। तो ब्लेसिंग इन डिस्गाइज का मतलब है कि ये एक रहमत थी एक छुपी हुई फॉर्म में। आपका लेट हो जाना आपके लिए एक रहमत बन गया एक छुपी हुई फॉर्म में। ऑल्दो आपको अगरचे उस वक्त एहसास नहीं हुआ, उस वक्त आपको अफसोस हुआ शुरू में कि यार मेरी बस मिस हो गई, मैं लेट हो गया, लेकिन जब आपको बाद में पता चला कि खुदा न खास्ता उस बस का, अल्लाह माफ़ करे, एक्सीडेंट हुआ, हादसा हो गया, तो अब आप शुक्र कर रहे हैं, अब आप खुश हैं कि यार मैं बच गया। तो आपका लेट हो जाना आपके लिए ब्लेसिंग इन डिस्गाइज था, आपका बस को मिस कर देना आपके लिए वाज अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज। तो ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, दिस इज़ हाउ इट इज़ यूज्ड एज पार्ट ऑफ अ सेंटेंस, जिसमें आप कह सकते हैं कि कोई भी ऐसी चीज़ जहाँ पे आपको शुरू में लगा कि वो मेरे लिए अच्छी नहीं थी और बाद में एहसास हुआ कि यार ये तो मेरे लिए फ़ायदा हो गया या मेरे लिए अल्लाह ताला ने आसानी कर दी, तो दैट विल बी कॉल्ड अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज। ये हमारी स्पोकन इंग्लिश सीरीज़ है, इसमें हम इस तरह के फ्रेजेस, छोटे छोटे सेंटेंसेस आपको इंट्रोड्यूस कराते रहेंगे जो आपकी डेली कॉन्वर्सेशनल लैंग्वेज को, आपकी कॉन्वर्सेशन को, आपकी स्पोकन जो लैंग्वेज है उसको बेहतर करेंगे।